फ्लिपकार्ट से मिक्सर। इसकी मैं अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। ओपन करते हैं कैसा है। वाह, चल रहा है। ये है बटरफ्लाई कंपनी का नाम है, और उसमें आया है एक जार, और ये एक जार, और ये एक जार, और ये दो छोटे वाले जार हैं, और ये एक है इसका कंटेनर। ये बहुत अच्छी है मिक्सी। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है ये। देखते हैं यूज़ करके कैसा है। आया है। वीडियोस देखने के लिए मुझे यूट्यूब पे फॉलो करो, लाइक करो, कमेंट्स करो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। अल्लाह हाफिज़।